कानपुर में अवैध अतिक्रमण ढहाने गए बुलडोजर की वजह से मां और बेटी की जलकर मौत हो गई। जांच चलती रहेगी, लेकिन मां और बेटी ये वापस नहीं आएंगी। जैसे कि लखनऊ में 5 मंजिल की इमारत गिरने से कई लोगों की मौत हो गई थी और उसकी जांच भी जारी है। कानपुर में अवैध अतिक्रमण ढहाने गए बुलडोजर की वजह से मां और बेटी की जलकर मौत हो गई। जांच चलती रहेगी, लेकिन मां और बेटी ये वापस नहीं आएंगी। जैसे कि लखनऊ में 5 मंजिल की इमारत गिरने से कई लोगों की मौत हो गई थी और उसकी जांच भी जारी है।